And with that, it's an absolute honor and privilege to welcome amongst us our chief guest for the evening, Honorable Dr. Mahesh Sharma ji, Union Minister of State for Culture and Minister of State for Environment, Forest, Climate Change, Government of India. Warm welcome to Dr. Mahesh Sharma ji. I take this moment here to invite him onto the stage, and we'd like to welcome him with a small bouquet as a mark of our gratitude for his presence. Anurag, could I request you to please present our exemplary minister with this small token. I also request Dr. Mahesh Sharma ji to kindly speak with us, inspire us with his words. Welcome, sir. Good evening, Namaskar. It's a pleasure to be amongst you, and I can see the legends in the media industry, and especially the electronic channels, print media. My big salute goes to all of you. Naseem Jaidi ji, who has a long experience of bureaucratic, the electioneering system, Alok Mehta ji, and so many fields I can see in front of me. And my congratulations goes to Anurag Batraji and his team, complete team of Exchange for the Media, for this initiative of making this competition among the own people, being the largest democracy of the world. The role of media goes in a long way and in a big way, that how to take this. Yes, it's a double-edged sword. The soft power of ours are population, the young population, buzzing ideas, bubbling in minds, and lot to do for the society, the humanity, and for the nation, and for the world also. The world is looking towards us, that India will lead the world in the coming times. And we have a visionary Prime Minister with us who is leading all of us in a big way. This idea of selecting the best out of the best. And I think if the best would have been there, the race would have ended. We are always in search of the better than the best. And this search by this Exchange for the Media, that selecting the best out of the best, because we are all in the same the race, the sabse tej, sabse aage. Aur ex-doctor hone ke nate main ye bata sakta hoon, what amount of stress it creates on the mind of the people. कि अगर सबसे तेज, सबसे आगे और लगातार बने रहना है, तो उसके लिए क्या कुछ नहीं करना पड़ता, और वो भी 24 hours and 365 days. तो 24 घंटे, 365 दिन सबसे आगे, सबसे तेज बने रहना, यानी ऊंचाइयों तक पहुंच जाना और उस ऊंचाइयों तक रुके रहना, और वो भी credibility के साथ. Information ke saath, recent information ke saath, aur wo information kahin bhi hamare system ko kahin na kahin damage na kar de, aapka ek bhi jara sa statement, ek jara si chook kitna bada damage kar sakti hai, ye hum sab log imagine kar sakte hain. Aaj main aap sab ko badhai deta hoon jin logon ko selection is jury ne kiya hai. Main bhi sun raha tha ki kitna transparent system jury ne adopt kiya hai. आप सब लोगों में से बेस्ट सिलेक्शन का. मैं यहाँ का जनप्रतिनिधि होने के नाते मुझे भी शहर में 34-35 साल हो गए, और बड़े अरमानों के साथ ये शहर बसा था दिल्ली एनसीआर के बॉर्डर पर. आप सब लोगों का भी बहुत सारों की यह कर्म भूमि है, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, गौतम बुद्ध नगर का क्षेत्र. मैं आपका अभिनंदन भी करता हूँ कि इस कार्यक्रम को आप लोगों ने इस मेरी कर्मभूमि, मेरी पॉलिटिकल कर्मभूमि पर भी किया है, और आप सब लोगों से ये अपेक्षा करता हूँ कि हम सबके मतभेद मनभेद हो सकते हैं, होने भी चाहिए,
इंटेलेक्चुअल क्लास ऑफ द सोसाइटी हम लोग कहलाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं राष्ट्रहित के मुद्दों पर हमें कहीं ना कहीं सहमति बनानी होगी। आने वाला समय हम सब लोगों के लिए, चाहे सोशल मीडिया का हो, हम सब लोग एक तरह की डेमोक्रेसी के माध्यम से लिबर्टी ऑफ आइडियाज, लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन, व्हाट इज आर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, इसकी बात हम करते हैं, अच्छी बात है। लेकिन कभी ना कभी आज उसी सोशल मीडिया के माध्यम से बहुत छोटी सी बात, अफवाहों के कारण पता चला कि इंटरनेट बंद करना पड़ता है अगर कहीं कोई क्राइसिस हो जाए, ऐसा प्रॉब्लम्स आ जाए। प्रिंट मीडिया के आलोक मेहता जी खासतौर पर इस बात को समझ सकते हैं कि अगर वहां गुंजाइश है, वहां करेक्शन की गुंजाइश है, सिलेक्शन की गुंजाइश है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया में खास तौर पर और सोशल मीडिया में खास तौर पर जब ऐसी बात जाती है तो इसके लिए क्या चिंतन हो। और मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा थिंक टैंक यहाँ बैठा है, इन सब के राय से निकलकर जो एलिक्सिर आएगा वो कहीं ना कहीं हमारे देश की दिशा को, और सिर्फ देश की नहीं, ह्यूमैनिटी के लिए कुछ करने के लिए तत्पर होगा। आज जिस सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया के माध्यम से हम डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें जो आज तक देश को पता नहीं चलती थी, बहुत सारे करप्शन, बहुत सारे क्राइम, बहुत सारी एट्रोसिटीज बाय सो मेनी पीपल, आज इस RTI के युग में और इलेक्ट्रॉनिक्स के युग में जब हम विद इन सेकेंड्स हम न्यूज़ को कहीं वायरल कर देते हैं, न्यूज़ की इन्फॉर्मेशन हमारे पास पहुंच जाती है कहीं हैपनिंग होने के साथ, तो मैं समझता हूं आने वाले समय में ये देश की डेमोक्रेसी को और स्ट्रेंथन करेगा। हाँ, इसमें जो कुछ बॉटलनेक्स हैं, जो इसमें लूप होल्स हैं, मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बैठकर इस पर भी कहीं चिंतन करेंगे कि कहीं ये सोर्ड, ये हमारी ताकत कहीं किसी डिजास्टर की ओर हमें ना ले जाए, ये भी हमारे लिए चिंता का विषय होना चाहिए। बहुत सारी घटनाएं ऐसी होती हैं, मैं भी समझता हूं कि आप लोगों के लिए कोई उदाहरण देने की ज़रूरत नहीं, आप स्वयं लोग मुझसे ज़्यादा समझदार हैं इस फील्ड के। मेरी आपसे यही अपेक्षा के साथ कि एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव चिकित्सा पेशे से, एक मेरा पड़ोसी था, क्लर्क था किसी अफसर में, ज्ञान नाम था उसका, ज्ञान बाबू तुम अखबार पढ़ते हो 3 मिनट के लिए और उसके बाद अखबार को साइड में डाल देते हो, कितनी देर में तुम क्या पढ़ लेते हो? आप समझिए उसका जवाब बड़ा हंसने वाला था। उसने कहा मैं तो पहले पेज पे ये देखता हूँ किसी नेता की डेथ हुई हो तो आज के ऑफिस की छुट्टी हो जाए, उसकी ट्यूबुलर शोच का विजन देखिए, कि बस वो तो वहां तक सोचता था। आज इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया के माध्यम से 24 घंटे 335 दिन, मुझे लगता है हम डॉक्टरों की, मीडिया के लोगों की जिंदगी खास तौर पर एक ही किसी कलम से लिखी गई है, एक ही धागे से कहीं ना कहीं बंधी हुई है, ग्रह दशा भी कुछ एक जैसे ही लगते हैं। जब दुनिया में अलर्ट होता है तो हम सब रेड अलर्ट पे आ जाते हैं, कोई क्राइसिस होता है, कोई घटना दुर्घटना होती है तो हम सब रेड अलर्ट पे आ जाते हैं। जब जयदी साहब कहते हैं बस सब इलेक्शन की डेट में डिक्लेयर करने जा रहा हूँ इतने मिनट इतने सेकेंड्स पर, तो हमारी अलर्टनेस और बढ़ती चली जाती है, फिर कॉम्पिटिशन शुरू होता चला जाता है कि किसके पहले, सबसे पहले कौन न्यूज़ आगे फ्लैश करे। इस दौड़ में एक डॉक्टर के नाते मैं ये भी कहता हूँ कि अपने आप को मेंटली कूल डाउन कर लेना। बहुत सारे एक लूपोल भी बता रहा हूँ चिकित्सा पेशे का, बहुत सारे लोग अपने इस स्ट्रेस बज के अंदर सफर भी कर रहे हैं एंड दिस शुड बी आई ओपनर। और बल्कि मुझे ये फ़ायदा आज से 30 साल पहले हुआ था, जब महर्षि योगी जी का आश्रम था तो मुझे दिखना भी बंद हो गया, कम हो गया था, और सुनना भी कम हो गया था। मुझे पहले ज़्यादा दिखता था, उन्होंने मेरा ये काम डाउन कर दिया कि अब आप जितना देखना चाहते हैं उतना दिखेगा, जितना सुनना चाहते हैं उतना सुनेगा। तो अपने आप की उस दौड़ से थोड़ा सा हम अपने आप को, अपनी हेल्थ के लिए बी सेल्फिश, कि हम दुनिया में हैं, हेल्दी हैं तो सारा ज़माना हमारे साथ है, हम जमाने के लिए, जमाना हमारे लिए है, अपने लिए भी हम सब लोग अपने आप को फिट रखें। और पुनः अनुराग जी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, बधाई देते हुए मैं आपसे विदा भी लेना पड़ेगा क्योंकि आज एक A beautiful big round of applause for the minister for his beautiful inspiring words. With that, I invite Mr. Batra on stage once again so we can take this opportunity to present him a small token of our gratitude and appreciation.
Thank you so much, sir, for inspiring us. He asked me, he's like, which language, English, Hindi, your preference. I said, no, your preference. And bahut dhanyawad, sir, really beautifully spoken. Your words touched our heart. I'd like to invite, with that,